क्या बच्चों की जान की कोई कीमत नहीं? मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत से जुड़ा एक बेहद संगीन मामला सामने आया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक एक कप सिरप पीकर 20 बच्चों की मौत हो गई। जांच में पता चला है कि यह एक कॉड्रिक्ट नाम का कप सिरप पीने के बाद कई मासूमों की हालत खराब हो गई और उनकी जान भी चली गई। एक लैब रिपोर्ट्स के मुताबिक इस सिरप में डाईएथिलीन ग्लाइकॉल मिला हुआ है, जो एक जहरीला इंडस्ट्रियल केमिकल है जो दवाइयों में पूरी तरह प्रतिबंधित है। इस केमिकल से किडनी फेल हो सकता है और जब सरकार से जवाब मांगा गया तो उन्होंने ये बोला, अरे भाई ये हो गए ना भाई, कल की बात आप आज मत लाओ, उसको आज की बात करो ना यार। मेरी बात तो सुनो भाई, तुम तो समझदार हो।